Hi everyone, my name is Tiapong Sudir and welcome back to my channel, The Yatra Kit. As mentioned in the title, today I'm going to Goa. So yeah, I'm here in Mumbai and I'm going to Goa today. I'm so happy and I'm going solo today. Actually, I'm just going for 3-4 days trip and I'm not even sure how long will I stay in Goa because I still haven't booked my return tickets. But I'm very excited. I'm just excited. And I'm going by train, so I'll just take you to this journey of me going to Goa from Mumbai. We are going now. अभी चल रहे हैं और अभी यहाँ नवी मुंबई उलवे से अभी पनवेल चलेगा. तो पनवेल में एक रेलवे स्टेशन है, तो वहाँ से मैं मडगांव तक जाएगा गोवा. तो मैंने बुक किया स्लीपर क्लास, वो 500 जैसा था. तो और मेरा टिकट का एक स्क्रीनशॉट पे यहाँ पर डाल सकते हैं, ये वाला है. तो मैं यहाँ से कितना टाइम लगेगा? 34 मिनट्स ना. यहाँ पे हेलो सर. हेलो. तो कैसा है? आई एम फाइन. मैं अच्छा हूँ. अच्छा हो ना. तो आपका नाम भी क्या है? मेरा नाम शोभनाथ जायसवाल है. शोभनाथ जायसवाल, इतना अच्छा नाम. हाँ, इसका मीनिंग क्या है? देखिए, अभी मम्मी पापा रखे थे नाम. अच्छा, बहुत अच्छा है. आपको मिलकर बहुत अच्छा लगा है. हमें भी बहुत अच्छा लगा. फर्स्ट टाइम है कि एक व्लॉगर जैसा, यूट्यूबर के जैसा ऐसा घूम रहा है. फर्स्ट टाइम. हाँ, फर्स्ट टाइम ना. तो आप भी अभी तो यूट्यूब में होगा. यस. चलो, अभी हम चल रहा है. तो 30 मिनट्स लेगा और 30 मिनट्स कैसे बाय हाय बाय 30 मिनट्स जैसे लेगा और पनवेल से मडगांव चलेगा. चलो, see you there. बाय बाय. क्या? ब्लॉगर. चैनल नेम यात्रा किट. YATRA. YATRA. And किट. यात्रा. किट. KID. नागालैंड का है. हाउ मेनी सब्सक्राइबर्स? 90, around 90,000. यू नो कोए. नहीं. चलो बाय बाय. तो वो लोग ने मेरे को पहचान लिया. पहचान लिया ऐसे लाइक यूट्यूबर है जैसा, क्योंकि मैं कैमरा सेटअप सब यहाँ पर है ना, इसलिए वो लोग में आप क्या है लगता. मेरे को ना एक वेकेशन जैसा चाहिए था और मेरे को पैसा भी नहीं था. पैसा था पर नॉट मच ना. तो मैं मेरे दोस्त को भी कॉल किया और मैं दोस्त को कुछ पैसा बोरो करने के लिए पूछा. तो इसने भी चलो बोला. तो मैं मेरा दोस्त का पैसा भी ले लिया, बिकॉज आई नो दैट आई विल वर्क हार्ड एंड आई कैन गेट बैक दैट मनी ना. तो मेरा दोस्त का पैसा भी थोड़ा इन्वेस्टमेंट कर लिया, मेरा ट्रिप कर लिया, थोड़ा बोरो कर लिया और अभी चल रहा है. मेरे को ना मुंबई बहुत पसंद आती है पर थोड़ा एक्सपेंसिव है, इसलिए अच्छा भी नहीं लगता है, क्योंकि और कुछ नहीं है. एक्सपेंसिव तो थोड़ा तो होगा. या इट्स लाइक दैट, बट अच्छा है मुंबई. एंड पोल्यूशन भी इतना नहीं है दिल्ली का जैसा. दिल्ली में जो पोल्यूशन से मर जाएगा लाइक. एंड क्या ऐसा है यहाँ पर तो सी फूड भी इतना सस्ता में मिलता है कि रोज़ खाने के लिए मन भी होता है, पर कुकिंग अच्छा नहीं है ना, इसलिए कभी कभी तो जैसा आलू फ्राई, अंडा फ्राई खाते हैं. अंकल, आपको आलू फ्राई पता है? आप भी खाते हैं क्या आलू फ्राई? अच्छा है ना. कौन सा आलू फ्राई टाइप पसंद आते हैं? उसको जब उबाल के बनाएंगे तो अच्छा लगता है. अच्छा, वो हल्दी वाला पसंद आते हैं. हल्दी और नमक और ऐसा कर देना बहुत पसंद है. मेरे को वो मेरा फेवरेट है. Not an information to be passed on, but yeah, I just did. यहाँ पर मैं ट्रैकिंग बहुत जाना मन है. चलेगा. So ट्रेन उबर का प्राइस 230 जैसा. He's very nice. He's helping me out.
Thank you. वेलकम। बाय बाय। चलो अभी चलेगा ट्रेन स्टेशन में। तो मेरे को प्लेटफॉर्म नंबर भी नहीं पता है, पर हम स्टेशन जाने का इंक्वायरी करेगा और पूछताछ करेगा। शूज़ वगैरह नहीं पसंद आते, इसलिए चप्पल ही लेकर आया। और बैग भी इतना लाइट है, बहुत लाइट वेट है जिस टाइम। तो चलो गाइस, तो अभी मैं ट्रेन स्टेशन पहुंच गया और ट्रेन स्टेशन ऐसा दिखता है। ये वाला ट्रेन स्टेशन थोड़ा छोटा है क्योंकि मेन ट्रेन स्टेशन नहीं है ना। तो मुंबई में भी बहुत ट्रेन स्टेशन है, तो ये वाला पनवेल ट्रेन स्टेशन थोड़ा छोटा है, जैसा 4-5 प्लेटफॉर्म ही है। पर दूसरा ट्रेन स्टेशन में तो 10-11 भी होता है ना वो प्लेटफॉर्म। यहाँ पर तो 3-4 ही है। या दिस पनवेल। This is, I'm buying this moong dal and this one if I'm hungry in the journey. और peanut butter भी एक दीजिए। peanut वाला बटर नहीं है। और क्या होगा? जूस पीने के लिए क्या क्या है? और you know what is the saddest part की है कि मैं कभी कभी असाइनमेंट्स होता है, प्रेजेंटेशन होता है all of a sudden no, इसलिए मैंने बुक्स भी लिया था ये लगेज में। A little sad that I'm carrying my books even during vacation, but क्या बोलेगा ना, अभी तो मैं भी बच्चे नहीं है, थोड़ा तो मैच्योर हो गया, तो मेरा प्रायोरिटीज भी स्ट्रेट रखना चाहिए ना। ऐसा मैं ऐसा भी नहीं करेगा गोवा में, पर होगा तो करना पड़ेगा ना। सो I just reached Madgaon. So Madgaon is one of the cleanest stations as far as the reviews that I've checked on YouTube. तो बहुत excited भी हो तो। So in the morning I'll leave for North Goa. So right now I'll just stay here and sleep over here somewhere.